अरे मेरे दोनों बच्चे यहाँ बैठे हुए हैं, मैं उधर ढूंढ रही थी। कोई नहीं पूछता है बच्चों को, बताओ तो सिंक में आकर के बैठना पड़ रहा है ना। कोई नहीं पूछता है, इसलिए गुच्छे में आकर के बेसिन में ही सो गए। नींद कर रहे हो? पैर कहाँ गए तुम्हारे? पैर कौन लेके चला गया? दोनों का पैर कौन लेके चला गया? चूहा लेके चला गया? मेरे छोटे छोटे प्याले प्याले बच्चे मम्मी से लूच करके बैठ गए हैं यहाँ पर।